Hello बच्चों, let's read the question. A heart murmur disorder indicates a defect of option 1 bundle of His, option 2 heart walls, option 3 sino-auricular node, option 4 atrioventricular node. क्वेश्चन में बोला है कि हार्ट मर्मर डिसऑर्डर में किस चीज़ का डिफेक्ट इंडिकेट होता है वो हमें बताना है फ्रॉम द ऑप्शंस. सो यहाँ जो की कॉन्सेप्ट लगेगा दैट इज हार्ट murmur. Heart murmur is the extra heart sound that is produced when blood flows through heart walls abnormally. जब हार्ट वॉल से ब्लड एबनॉर्मली फ्लो होता है तो एक एक्स्ट्रा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जिसे हमने हार्ट मर्मर कहा है. ये साउंड की बात करें तो इट इज़ हर्ड लाइक whooshing sound or can say swishing. Whooshing or swishing can be heard in the through the stethoscope. Now let's see options. ये हमने देखा हार्ट मर्मर क्या होता है, कैसे होता है. ऑप्शन 1 बंडल ऑफ हिस. सो बंडल ऑफ हिस तो स्पेशलाइज्ड मसल से बनता है. स्पेशलाइज्ड मसल सेल से बनता है. इसमें तो कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है. सो इसके डिफेक्ट से कोई भी एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होने का सवाल ही नहीं है. सो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा. ऑप्शन 2 हार्ट वॉल्स. सो हार्ट वॉल से जब ब्लड एबनॉर्मली फ्लो होता है तभी हार्ट मर्मर प्रोड्यूस होता है. सो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा. ऑप्शन 3 साइनो ऑरिकुलर नोड, ये भी एक स्पेशलाइज्ड मसल सेल्स है तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा. ऑप्शन 4 एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, तो ये भी बनते हैं स्पेशलाइज्ड मसल सेल से. सो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा. ऑप्शन 2 इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन दैट इज अ हार्ट मर्मर डिसऑर्डर इंडिकेट्स अ डिफेक्ट ऑफ हार्ट वॉल्स. आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल. थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट.